good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? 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 This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a camera allowed, chance for me? Yes. Camera is allowed? What's in the camera? तीन स्टोर है क्या? स्ट्रॉबेरी, लाल, खट्टी, मीठी, रसीली और अनोखी,
आती हैं और किस तरह बंद बोतल में पहुंचती है दुकानों तक। हमारे देश में सबसे ज्यादा स्ट्रॉबेरी का उत्पादन महाबलेश्वर, पंचगनी और वाई के इलाकों में होता है। हैरत की बात यह है कि स्ट्रॉबेरी ये देशी फल नहीं है, बल्कि अंग्रेजों ने 1920 में महाबलेश्वर में इसे उगाना शुरू किया। आपने कभी सोचा है कि स्ट्रॉबेरी का नाम स्ट्रॉबेरी कैसे पड़ा? ये ना तो पीने वाले स्ट्रॉ के आकार का है और ना ही इसका रंग स्ट्रॉ यानी सूखी घास जैसा है। भूतकाल में सूखे घास को बिछाकर स्ट्रॉबेरी के फलों को गीली जमीन से संपर्क होने से बचाया जाता था। आधुनिक किसान अब प्लास्टिक की चादर का उपयोग करते हैं। उससे नीचे गीली जमीन और ऊपर सूखे फल रहते हैं। जंगली घास के उगने से भी बचाव होता है और स्ट्रॉबेरी फल खराब नहीं होते। अब हम महाबलेश्वर के स्ट्रॉबेरी खेत का नमूना देखने चलते हैं। यहाँ स्ट्रॉबेरी उत्पादन एक लाभदायक व्यवसाय है। 2000 एकड़ से ज्यादा जमीन में स्ट्रॉबेरी की खेती होती है और करीब 20,000 टन से अधिक स्ट्रॉबेरी का उत्पादन एक ही महीने में होता है। इसका वजन यदि तोलें तो 4000 हाथियों से भी ज्यादा होता है ना ये बड़ी आश्चर्य की बात? अब हम खेती प्रक्रिया को करीब से देखते हैं। मैप्रो स्ट्रॉबेरी प्रोसेसिंग में देश में सबसे आगे है। यहाँ स्ट्रॉबेरी के अलावा और भी कई फलों पर प्रक्रिया होती है, परंतु स्ट्रॉबेरी की उत्पादों की मांग सबसे ज्यादा है। स्ट्रॉबेरी के ताजे फलों का मौसम बहुत कम समय के लिए होने के कारण इस पर प्रक्रिया करना जरूरी होता है, वरना तो हमें अगले साल तक इंतजार करना पड़ता। तो आओ चलो देखते हैं स्ट्रॉबेरी की प्रक्रिया का निरीक्षण कैसे होता है। सबसे पहले ताजे फलों को तत्काल बिक्री के लिए अलग किया जाता है। ज्यादा समय तक टिकने के लिए इन्हें ठंडा किया जाता है। प्रशीतित ट्रकों में इन्हें ट्रांसपोर्ट किया जाता है। ऊपर के डंठलों को निकालकर इन पर प्रक्रिया आरंभ होता है। अब इन्हें अच्छी तरह धोकर कन्वेयर बेल्ट पर चुनने के लिए डाला जाता है। इसके बाद एक बड़े पात्र में इन्हें क्रश किया जाता है। क्रश किया हुआ गुदा फिर पैस्चराइज होकर शीत गृह में रख दिया जाता है। आओ अब मैप्रो के रसोई घर में जाकर स्ट्रॉबेरी क्रश बनाने की प्रक्रिया को देखते हैं। स्ट्रॉबेरी के गुदे को पहले उबाला जाता है, फिर कुछ खास चीजें मिलाई जाती हैं, जैसे पेक्टिन, साइट्रिक एसिड और चीनी की चाशनी। सही गाढ़ा बनाने पर हमारी प्रयोगशाला में जांच की जाती है और उचित अनुमोदन मिलने पर ही इसे उपयोग में लाया जाता है। स्वचालित पैकिंग प्रोसेस के द्वारा उत्पादन कुशलतापूर्वक होता है।
इसी तरह से जैम, सिरप और डेजर्ट टॉपिंग बनाए जाते हैं। ये पैकेज्ड माल गोदाम में सुरक्षित रखा जाता है और फिर देश के कोने कोने में बिक्री के लिए पहुंचाया जाता है। और फिर से पहुंच जाते हैं हम अपनी कहानी जहां से शुरू हुई, यानी दुकान के प्रदर्शन अलमारी पर। स्ट्रॉबेरी प्रेमियों, खड़े खड़े क्या देख रहे हैं? मुंह में पानी आ रहा है तो बढ़ाइए हाथ, इंतजार किसका? This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to clean your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. This is strawberry. Baby, show me how. Thank you, Jabo. Thank you, Jabo. Will I slowly lose my mind? Thank you. Will I slowly